ये पार्किंग कैंट स्टेशन की है। कराची कैंट स्टेशन की 40 रुपए की गाड़ी की, बाकी और चीज़ों की अलग अलग भी है। कितने का अंदर जाने का टिकट कितने का? 10 रुपये का टिकट होता है प्लेटफॉर्म। चले जाए ये इस पे आएगी। लाहौर जाने के लिए 43 शाह हुसैन एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर 2 पर तैयार है। लाहौर के लिए रवाना है। तो आज के व्लॉग में मैंने कैंट स्टेशन दिखाया है।